like and subscribe my YouTube channel and press the bell icon. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको मरियम की कहानी सुनाऊंगा। मरियम एक बहुत प्यारी बच्ची है। मरियम एक दिन थकी हारी स्कूल से घर आई और घर में दाखिल होते ही जोर जोर से चिल्लाना शुरू कर दिया। अम्मी, जल्दी से खाना दें। आज आपने क्या पकाया है? बताएं मुझे, बहुत सख्त भूख लग रही है। अम्मी ने उसकी बात को काटते हुए कहा, मरियम, क्या तुम्हें पता नहीं है कि जब घर में दाखिल होते हैं तो सलाम भी करते हैं, और तुमने चलाना शुरू कर दिया और आज तो सब चीजें भी इधर उधर फेंक रही हो। पहले यूनिफॉर्म तो तब्दील कर लो, फिर आ जाओ, मैं खाना लगा रही हूँ। जब वो यूनिफॉर्म तब्दील करके आई तो खाना लग चुका था। मरियम ने देखते ही मुंह बना लिया और कहा, मुझे नहीं खाना ऐसा खाना, कभी तो अच्छी चीज बना लिया करें। आपको मालूम है मैं ये आलू बैंगन नहीं खाती, हर रोज सब्जी, हर रोज दाल। मरियम की अम्मी ने कहा, बेटा, अल्लाह का शुक्र अदा किया करो, हमें दाल सब्जी और गोश्त मिल जाता है। उन लोगों को देखो जो इससे भी महरूम हैं। इन्होंने समझाया, मगर फिर भी उसने अपनी अम्मी की बात न मानी और खाना खाए बगैर ही उठकर चली गई। मरियम एक निहायत ज़हीन लड़की थी, बस खाने के मामले में अपनी अम्मी को तंग करती थी। वो अगले रोज स्कूल गई तो उसके स्कूल में ईद मिलन पार्टी थी। वो बहुत खुश थी। रास्ते में अपनी दोस्तों के साथ आ रही थी कि उसका गुजर कचरा कुंडी से हुआ तो उसने वहाँ कुछ बच्चों को कुछ चुनते हुए देखा। उसने आगे बढ़कर जब बच्चों से पूछा तो वो हैरान रह गई जब एक बच्चे ने आगे बढ़कर बताया, वो इस कचरे में डबल रोटी के टुकड़े खाने के लिए चुन रहे हैं। तुम्हारे घर में दाल सब्जी नहीं पकती क्या? मरियम ने उससे सवाल किया। नहीं, हम गरीब लोग हैं, हमारे पास खाने पकाने तक के पैसे नहीं हैं। एक बच्चे ने जवाब दिया तो मरियम की आंखों में आंसू आ गए। आज जब वो घर पहुंची, ना तो कोई सवाल था, ना कोई नखरा या मतालबा। अम्मी ने मरियम को खाने के लिए आवाज दी तो वो बाहर नहीं आई। उधर कमरे में बैठी वो अपना और उन बच्चों का मवाजना कर रही थी कि अल्लाह ताला ने उसे कितनी नियमतें दी हैं और मैं उन नियमतों का शुक्र अदा नहीं करती। वो अपनी इतनी अच्छी जिंदगी का हर लिहाज से शुक्र अदा कर रही थी। अचानक अम्मी ने मरियम के कमरे में देखा तो वो रो रही थी। अम्मी ने जब मरियम से पूछा तो उसने सारा वाकया बता दिया और कहा, आइंदा ये हर चीज खाऊंगी और कभी खाने से इनकार नहीं करूंगी और ना ही अल्लाह की नियमतों की नाशुक्री करूंगी। उसकी अम्मी बहुत खुश थी कि मरियम को अल्लाह की शुक्रगुजारी की तौफीक नसीब हुई और हदायत मिली। इसलिए प्यारे बच्चों, हमें हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें तरह तरह की नियमतों से नवाजा है।